एक गांव का दृश्य जहां रवि नाम का किसान खेत में हल चला रहा है। उसकी शरीर की मांसपेशियां दिख रही हैं और उसके चेहरे पर मेहनत की चमक है। वो जोर से हल चला रहा है। आसपास लोग उसे मसल फार्मर कहते हुए देख रहे हैं। खेत के पास एक बड़ा पेड़, उसमें एक रंगीन तोता आकर बैठता है। तोता किसान से बात करता है और किसान हल चलते हुए थोड़ा हैरान होकर उसे देखता है। तोता कहता है, इतनी ताकत का क्या करेगा अगर दिमाग ठंडा न हो। किसान हंसता हुआ तोते से कहता है, तू क्या जाने मेहनत क्या होती है। वो अपनी मांसपेशियों को दिखाता है और फिर से खेत में काम पर लग जाता है। फसल का दृश्य जहां कई कीड़े पौधों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। किसान परेशान होकर फसल को देख रहा है। वो सोच में पड़ जाता है कि अब क्या करे। तोता फिर से वहीं पेड़ पर आता है और किसान से कहता है, अब समझा, ताकत नहीं समझदारी भी जरूरी है। किसान नीम का छिड़काव कर रहा है फसल पर। तोता पास ही बैठा उसे देखकर मुस्कुरा रहा है। खेत में धीरे धीरे फसल स्वस्थ होती दिख रही है। किसान तोते को धन्यवाद कहता है और कहता है, आज तूने मुझे सबसे बड़ी